एक गांव में एक बकरी और एक कुत्ता रहते थे। दोनों आमतौर पर एक दूसरे से दूर रहते, लेकिन एक दिन जंगल में घूमते समय बकरी कांटों में फंस गई। उसने मदद के लिए आवाज लगाई। कुत्ता दूर से सुनकर दौड़ा चला आया। उसने अपने दांतों से झाड़ी को काटकर बकरी को बाहर निकाला। बकरी ने राहत की सांस ली और बोली, तुमने मेरी जान बचाई, अब हम हमेशा दोस्त रहेंगे। कुत्ता मुस्कुराया, दोस्ती मुसीबत में ही साबित होती है। उस दिन से दोनों साथ रहने लगे और गांव में उनकी दोस्ती की मिसाल दी जाने लगी।